हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं इसके टेक्निकल। मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ गाड़ियों को मिसफायर कैसे चेक किया जाता है। आप मेरे वीडियो में बने रहिए। मैं आपको बताऊँगा ऑटल से कैसे गाड़ियों का मिसफायर चेक किया जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। ऑटल सबसे पहले हम गाड़ी में कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के बाद यहाँ ऑटो स्कैन का ऑप्शन दिया है, ऑटो डिफेक्ट, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको VIN नंबर लिखा आएगा। VIN नंबर लिखा आएगा, उस पर हम ओके करेंगे। VIN नंबर के नीचे ओके का बटन है, वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ये देखिए गाड़ी का नंबर आ गया है, यहाँ पे हम ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे आपका आएगा, ये देखिए गाड़ी का नंबर आएगा, मैन्युफैक्चरिंग ईयर सब इसमें लिखा रहेगा। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, कितने लीटर की गाड़ी है यहाँ पे मेंशन करेंगे हम। उसके बाद आगे बढ़ेंगे। आगे ऐसे प्रोसेस जितना भी आएगा उसको आप चाहे जो आप प्रेस करते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे, उसी गाड़ी का रीडिंग आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हम आगे बढ़ते जाएंगे, ऐसे वेट करेंगे थोड़ा। नॉट इक्विपमेंट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद उसमें जो भी प्रोसेस आएगा, जितना भी फंक्शन आएगा उसमें आप आगे बढ़ते जाइएगा। चाहे जिस पर क्लिक करिए गाड़ी का रीडिंग वही आएगा, गाड़ी के रीडिंग। अब यहाँ पे देखिए डायग्नोस पे क्लिक करेंगे। डायग्नोस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कंट्रोल यूनिट, उसके बाद यहाँ पे इंजन कंट्रोल मॉड्यूल जिसे ECM बोलते हैं, उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद आपको लाइव डाटा लिंक पे क्लिक करना है। लाइव डाटा पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिसफायर का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे कई सारे ऑप्शन रहेंगे, लेकिन हमें मिसफायर चेक करना है गाड़ियों का कितने नंबर पे मिसफायर है। तो यहाँ पे हम उसका मिसफायर चेक कर सकते हैं। देखिए स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे मिसफायर दिखेगा। मिसफायर पे क्लिक करेंगे। मिसफायर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कितने नंबर पर फॉल्ट है यहाँ पे आपको दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए एक नंबर पर 126 यहाँ पे फुल मिसिंग है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, स्पार्क प्लग को ओपन करेंगे, उसको साफ़ करेंगे या तो उसको चेंज करके देखेंगे। स्पार्क प्लग को चेंज करेंगे। उसके बाद वहाँ पे आपका आएगा इग्निशन कॉइल। अगर इग्निशन कॉइल ख़राब होगा तो उसको चेंज कर देंगे। इग्निशन कॉइल देखिए ऐसे होता है। अगर इग्निशन कॉइल भी ठीक है तो उसका वायर चेंज करके चेक करेंगे। स्पार्क प्लग का वायर जो लगा होता है उसको चेक करके हम दोबारा से मिसफायर को चेक कर सकते हैं। इस तरीके से आप मेरी वीडियो बने रहिए। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका।